and it will always be positive if it is an endothermic process. We had studied in our previous class that our change in internal energy is what? Change in enthalpy, internal energy. Let's ask now. Tanvi, QV ka matlab kya tha beta? What was QV? Tamanna, QV kya tha beta? Yes, Tanvi ka mic on hai. Haan Tanvi, awaaz nahi aaya beta. Tamanna? Haan, okay. Come on guys, QV का मतलब क्या था? What was QV? अरे भैया, what the was heat QV? At constant volume. Exactly. Q is heat, V is constant volume. That is what we had done. ये देखना इसी पेज के ऊपर है, इसी पेज के ऊपर है. ये देखना जरा, यहीं पे है. इससे इसका मतलब ये पता चल रहा है कि मेरा बच्चा is not studying. Why not studying, guys? Come on. उसी के ऊपर तीन लाइन के ऊपर था कि डेल्टा यू इज इक्वल टू क्यू वी. यहाँ पे लिखा भी है व्हेन हीट इज सप्लाइड एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम. ओके गाइस, आई नीड यू ऑल टू रिवाइज अगेन एंड अगेन इन क्लास 11. दैट इज व्हाई द चेंज दैट आई हैव ब्रॉट इज आई एम टीचिंग यू डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी. So that आपको NCERT जब पढ़ोगे तो आपको पता होगा कि आपने क्या पढ़ा है. Only whenever it is required, I'll be using the document. Okay, now that most of the reactions, क्या most of the reactions आपके constant volume पे carry होते हैं? No sir. No. ठीक है. Most of the reactions are free expansion, open system में. और ओपन सिस्टम में क्या कांस्टेंट रहता है? वॉल्यूम या प्रेशर? प्रेशर. प्रेशर ये रहा. ये देखो कि आपका इट इज कांस्टेंट एट एन एटमॉस्फेरिक प्रेशर. अगेन लुक एट इट. यहाँ पे फ्री एक्सपेंशन का मतलब क्या है? अगर हम यहाँ पे कोई भी रिएक्शन कर रहे हैं, यहां से जो वेपर्स बन के ऊपर जा रहे हैं, so it is always at which pressure? It is always at which pressure? Atmospheric pressure. ठीक है. So it is a constant atmospheric pressure. यानी कि QP पे होगा. कोई भी reaction किस पे होगा? QP पे. ठीक है. किस पे होगा guys? QP. QP. Now. अब आते हैं. अब आप लोगों से फिर से पूछते हैं. आई एम आस्किंग यू ऑल वंस मोर. ओके, एक एक करके. समीर, समीर क्यू वी का मतलब क्या होता है बेटा? व्हाट इज क्यू वी? कम ऑन, वेयर आर माय फेलोज? व्हाई आर माय फेलोज नॉट आंसरिंग? रौनक, क्यू वी का मतलब? हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम. भाई मुझे ना अपना पेरेंट्स को कॉल करना पड़ेगा लग रहा है. हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम. ठीक, थैंक यू बेटा. ओके, सम पीपल आ, मैंने आप लोगों को हमेशा एक चीज कहा है बेटा, गलत भी होगा ना, मैं डांटने वाला नहीं हूँ. आंसर ही नहीं दोगे तो मुझे कैसे पता चलेगा आपको आता भी है कि नहीं? आई डोंट वॉन्ट टू बी रिएक्टिव. आई एम नॉट अ रिएक्टिव टीचर कि रिजल्ट आएगा, रिजल्ट में अगर गंदे मार्क्स आए, इफ द मार्क्स आर पुअर, देन आई एम गोइंग टू डू समथिंग अबाउट इट. नो, आई कैन नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट. The marks are put up on your report card. I cannot change it. But I as a teacher, I am a very proactive teacher. Make your mistakes now. Make your mistakes now.
अभी अपना मिस्टेक करो सो दैट एग्जाम्स में मिस्टेक ना हो. You know, most of you all know me from quite some years. Even if you get poor marks in exam, I just say it's okay, beta. जो आ गया आ गया. क्योंकि मैं कुछ नहीं कर सकता यार. लेकिन अभी तो हम कर सकते हैं. आंसर ही नहीं दोगे, ठीक है? I asked Samir, he did not answer. I asked Ronak, he did not answer. I have asked Abhishek, no, he is not answering. How am I going to know that you all know the topic or you don't know the topic? Come on guys, once more. Okay? Now, once more we are going ahead. Apurv, QV ka matlab beta? Sir, heat at constant volume. Heat at constant volume. Okay? So it is a constant volume. Now, when heat is measured at a constant volume, okay? Aditya, what value does it give to us? Aditya? Yes, sir. What value? QV का मतलब क्या होता है? Sir, QV. Sir, Q. Sir. Sir, U. नहीं. Delta U. Exactly. Make a mistake. Answer आप लोग नहीं दोगे तो मुझे गुस्सा आएगा. गलत answer दो ना यार. I don't care. I'll help you out. But exam में I will not help you out. There was a parent who called me up yesterday and told me कि सर मेरे बच्चे का एग्जाम चल रहा है, क्या आप इसका आंसर बता दोगे? Why should I tell you the answer? उस समय मैं क्यों बताऊं? मैं चीटिंग सिखा रहा हूं. I am a teacher who is making you a cheater. No ways. I will not tell you the answer then. But right now तो I can help you out. अभी तो मैं चाहे आप हजार बार पूछोगे ना, मैं बिना गुस्सा हुए हुए आंसर बताऊंगा आपको. लेकिन यार बोलो आंसर बोलो. ठीक है, ओके. व्हाट डज डेल्टा यू मीन? चेंज इन यू का मतलब? आदित्य, यू का मतलब क्या होता है? चेंज इन इंटरनल एनर्जी. इंटरनल एनर्जी. सो डेल्टा यू का मतलब क्या होगा आदित्य? चेंज इन इंटरनल एनर्जी. बहुत स्टोरीज लिख रहा है मेरा लग, मुझे लग रहा है आदित्य आजकल. नहीं, ओके. नाउ व्हेनेवर देयर इज फ्री एक्सपेंशन, ओके, व्हेनेवर देयर इज फ्री एक्सपेंशन. देखा मैंने कहा ना, आदित्य बहुत स्टोरीज लिख रहे हैं. आदित्य का माइक ऑन रह गया था और मैसेज आने का साउंड आ गया, टर्न ऑन आ गया था. सर वो स्कूल ग्रुप का आते रहते हैं 500-600 मैसेजेस रोज. व्हाट दैट इज व्हाई व्हाट आई हैव डन, यू नो गाइस, I have, you know, muted all my notifications. ना कोई notification आता है, जब मैं जाऊंगा तभी मैं देखूंगा, नहीं तो notification आने के वजह से concentration break नहीं होना चाहिए. अब free expansion का मतलब क्या होता है? What does the term free expansion mean? My reaction is taking place out here. My reaction mixture is here. Okay? So the reaction mixture, my dear fellows, is here. Even if the vapors are forming and going away, will the pressure change? Is the pressure going to change? No, sir. Yeah. No, the pressure is not going to change. The pressure will always be at which pressure? The pressure will atmospheric pressure. Okay. So the pressure will always be at atmospheric pressure. Yani ki now whatever I'm measuring, it is being measured. The heat is being measured at QP. Okay, so Divya, what would QP mean? Heat at constant pressure. Okay, heat at constant pressure. Now, who remembers last class? मैंने last class में एक चीज कहा था कि QV delta U होगा, तो QP क्या होगा? What will QP be? Minus W. No. Would be delta H, enthalpy change.
मैंने कहा था कि अभी के लिए छोड़ दो, अभी कंफ्यूज मत होना, बाद में इस चीज को मैं फिर से सिखाऊंगा, ठीक है। अब आते हैं हमने किया डेल्टा यू का क्या फॉर्मूला था बेटा? डेल्टा यू इज इक्वल्स टू क्यू वी यू प्लस क्यू प्लस डब्ल्यू, ठीक है। यस सर। ओके, नाउ डेल्टा यू कैन आई राइट इट एज माइनस पी डेल्टा बी? पीवी वर्क में लिखा जा सकता है पी डेल्टा बी? अब ये फाइनल माइनस इनिशियल इज इक्वल्स टू ये एट अ कांस्टेंट प्रेशर, ये आपका ये भी फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। अब यू एफ माइनस यू आई इज इक्वल्स टू क्यू पी माइनस पी वी फाइनल, माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, ठीक है। अब ये पी वी को इधर ले जाओ तो यू एफ के साथ पॉजिटिव में पी वी एफ आ गया, माइनस यू आई के साथ नेगेटिव में पी वी आई आ गया और ये क्यू पी आ गया। एवरीवन, यहां तक समझ में आया सबको? समीर, रौनक, अपूर्व, आर्यन, आदित्य, दिव्या, हर्षित, सिद्धार्थ, जिया, नवीन, निदर्शना, प्रीता, शुभांगी, शौर्य, श्रेया, श्रेया, स्नेहा, तमन्ना एंड तन्वी। यहाँ तक समझ में आया? यस सर। डब्ल्यू को पी डेल्टा वी क्यों लिखा है? पी डेल्टा वी बेटा, अब मैं इसके लिए आपको वापस लास्ट क्लास में ले जा रहा हूँ। लास्ट क्लास में देखना बेटा, हमने ये देखना, ये किया था ये वाला फॉर्मूला, yes, ठीक है। तो वही वाला फॉर्मूला यूज किया है, ठीक है। वी हैव टेकन द सेम फॉर्मूला, ओके ना। अब बेटा, अब हमारे पास ये है यू एफ माइनस पी एफ, सॉरी प्लस पी एफ बी एफ, ओके। माइनस का साइन बाहर कर दिया, यू इनिशियल प्लस पी V initial is equals to our QP, ठीक है। अब ये जो चेंज है ना, ये भी तो चेंज है, देखना ये एक चेंज है, देखना this minus this आ रहा है, तो is this, will this be called a change or not? जब भी माइनस का साइन आया तो, और इस चेंज को माई डियर फ्रेंड्स, इस चेंज को कहते हैं एग्जैक्टली, so this change is a delta h which can be written as qp or it can be written as final internal energy plus p final volume minus internal energy initial plus pressure volume initial. so this gives us a formula for enthalpy change. is pe halaki koi numerical hoga nahi, इस पे न्यूमेरिकल नहीं आएगा। ओके गाइस, एवरीवन इज क्लियर टिल हियर कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन क्यूवी एंड क्यूपी? सो जल्दी से टाइप करके बताएं, क्यूवी गिव्स अस द आंसर फॉर व्हाट? सर डेल्टा एच क्यू होगा, एक बार फिर से बता दो। डेल्टा एच बेटा, ये देखो, ये फिर से मैं ना एक और स्टेप कर रहा हूं, इसका मतलब मुझे एक और स्टेप करना पड़ेगा। ये जो पहला है जो लिखा है ना बेटा, ये जो पहले लिखा है, ये आपका एच एफ है माइनस एच आई, फाइनल एंथैल्पी माइनस इनिशियल एंथैल्पी, ठीक है। सो फाइनल एंथैल्पी माइनस इनिशियल एंथैल्पी क्या हो जाएगा बेटा? डेल्टा, जो कि यहां से हमारा फॉर्मूला से क्या आ गया, क्यूपी, विच कैन ऑल्सो बी रिटन एज व्हाट, विच कैन ऑल्सो बी रिटन एज व्हाट, यहां से बताना, इट कैन ऑल्सो बी रिटन एज व्हाट? डेल्टा यू प्लस डेल्टा पी डेल्टा आ गया। एवरीवन,
सर डेल्टा एच का मतलब चेंज इन क्या होगा? डेल्टा एच इज चेंज इन एंथैल्पी. डेल्टा एच इज चेंज इन एंथैल्पी. डेल्टा यू इज चेंज इन इंटरनल एनर्जी. अब मैं आप लोगों के पास वापस बुक ला रहा हूं. ओके, आई एम गेटिंग योर बुक फॉर यू इन फ्रंट ऑफ यू. अब आप देखना. अब क्या U2 is the final one. U2 is what? Final. U1 is initial. Equals to QP minus P. Delta V को क्या लिख दिया? V2 minus V1. Okay? अब QP एक साइड में चला गया. यहाँ पे वो सारा स्टेप खा गए और ये डायरेक्टली ये स्टेप आ गया. अब आप देखना, इसके बीच में चार स्टेप थे. ये देखो बुक में डायरेक्टली ये लिखा है. इसके बाद डायरेक्टली ये स्टेप आ गया, जबकि बीच में और भी स्टेप्स थे. ओके, सो वी हैव गॉट द सेम थिंग. देन H इज इक्वल टू U प्लस PV. QP इज इक्वल टू H2 माइनस H1. अब उन्होंने उसको ऐसे लिख दिया, जबकि आपने एक ही फ्लो में पूरे को सॉल्व कर दिया. सो वंस मोर, एक बार और आपके साथ करना चाहूंगा पूरा का पूरा आपका ये. एंड लेट्स सी इफ वी कैन डू इट विदाउट एनी काइंड ऑफ अ मिस्टेक. डेल्टा यू माय डियर फेलोज इज इक्वल्स टू क्यू प्लस व्हाट? डब्ल्यू. डब्ल्यू डब्ल्यू कैन बी रिटन एज माइनस पी डेल्टा वी. पी डेल्टा वी. एंड दिस विल बी नाउ कॉन्स्टेंट प्रेशर पे कर रहे. ओके, तो अब ये कॉन्स्टेंट प्रेशर पे जो क्यू पी है वो क्या हो जाएगा? डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा वी. शाबाश, सिर्फ माइनस को ही तो उधर लेके गए थे. ठीक है, क्यू पी इज ऑल्सो इक्वल टू डेल्टा एच, which is equals to H2 minus H1. या अब मैं बुक के तरीके से लिख रहा हूं. सो अब हमारे पास बेटा H2 minus H1 equals to डेल्टा U को क्या लिख सकते हो? UF minus U1. बुक के तरीके से लिखते हैं U2 minus U1. और P डेल्टा V का क्या हो जाएगा? डेल्टा V क्या होता है? ब्रैकेट को ओपन कर दो. U2 माइनस U1 प्लस PV2 माइनस PV1. अब ये U2 प्लस PV2 एक ब्रैकेट में आ गया, माइनस का साइन बाहर आ गया, तो U1 प्लस PV1 आ गया. यस सर. एवरीवन इज क्लियर नाउ? Yes, sir. Okay, so let's look at it here. So आपका यहाँ पे ये पूरा हो गया कैसे दिया था. Okay, so we have this delta H equals to this. और ये देखना, ये हमने अभी अभी जो किया था starting of the class में कि delta H is negative. Delta H is negative. When is delta H negative, guys? अब आते हैं आपका ये फॉर्मूला पे. PV इक्वल टू क्या होता है? वापस आते हैं, फिर हम इस पे आएंगे. अब आते हैं हमारे PV equals to कितने पेज थे? Okay, so let's make at least three pages. So we have a PV equals to NRT. So P1 is equals to what will it become? M1 RT.
N1RT and then P2 किसको कांस्टेंट रखा है बुक ने P को कांस्टेंट अच्छा कांस्टेंट वॉल्यूम पे है ना यस इट इज मेजर्ड एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम ओके सो वॉल्यूम विल चेंज ओके अब बेटा नेक्स्ट वाला बता PV2 क्या हो जाएगा N2RT N2RT subtracting 1 and 2 PV1 minus PV2 will become equals to N1RT minus N2RT अब मुझे ये बताओ LHS में common क्या है P तो बचा P. V1 minus V2 इधर पे common क्या है RT RT N1 minus N2 अगर subtraction sign लगाते हैं तो subtraction sign लगाने का मतलब कौन सा symbol लगाएंगे delta v and delta so ये p delta v is equals to rt delta n ठीक है ओके अब हमारा work done क्या था ऊपर वाले formula में delta h equals to क्या आया था बेटा यहाँ से बताओ डेल्टा एच इक्वल्स टू क्या आया था डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा वी एग्जैक्टली सो हमारा क्या आया था डेल्टा एच इज इक्वल्स टू डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा वी अब डेल्टा वी के बदले में आप क्या लिख सकते हो डेल्टा पी डेल्टा वी के बदले में क्या लिख सकते हो यहाँ देखो P डेल्टा V डेल्टा एन आर टी डेल्टा एन आर टी आ गया सबको अभी है कि नेक्स्ट फॉर्मूला जो ये बुक में लिखा है कि हमारा डेल्टा H इक्वल्स टू कैसे आया देखना ये वाला फॉर्मूला तो मेरे लिए थोड़ा काम बढ़ गया है पहले मुझे सिर्फ डॉक्यूमेंट में अपने काम करना पड़ता था अब जी का मतलब क्या है बेटा बताना व्हाट इज जी एन जी लिखा है ये जो एन जी है जी का मतलब क्या होगा गैस गैस ओके अब इन्होंने इसमें सिर्फ गैस का क्यों लिया है गैस का एक प्रॉपर्टी होता है जो नाइन्थ में पढ़ा था गैस इज कंप्रेसिबल गैसेस का अगर प्रेशर बढ़ा दोगे तो व्हाट इज गोइंग टू प्रेशर का मतलब इफ यू रिमेंबर अगेन वंस मोर आई एम कमिंग टू माय स्क्रीन प्रेशर का मतलब क्या था गाइस व्हाट वाज द मीनिंग ऑफ प्रेशर प्रेशर ऑफ अ गैस क्या था कंप्रेसिबिलिटी व्हेन इट स्ट्राइक्स द वॉल्स ऑफ द कंटेनर रिमेंबर मैंने ऐसे करने के लिए कहा था कि आपके पाम पे क्या फील करेगा पाम पे क्या फील होगा एवरीवन प्रेशर अगर आप वॉल्यूम कम कर दोगे तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स इस वॉल्यूम में इंक्रीज हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगा पर यूनिट वॉल्यूम डिक्रीज फिर से देखो इतने में 100 मोल्स है अब मैंने इसको इतना कर दिया और बाहर नहीं जाने दिया मैटर बाहर नहीं गया अब इतने वॉल्यूम में भी 100 मोल्स है तो अब कोलिजंस इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा इंक्रीज बेटा अब ज्यादा पार्टिकल्स है कम जगह पे ज्यादा पार्टिकल्स है अगर कम जगह पे ज्यादा जगह है तो फिल होगी ना जगह तो कोलाइड कैसे करेंगे बेटा ऐसे करते हैं हम ये जितने लोग हैं ना हम एक पीवीआर के थिएटर में जाके ठीक है हम चलते रहेंगे हमारे आपस में टकराने का वॉल के साथ टकराने का फ्रीक्वेंसी एक है और दूसरा हम केस लेते हैं एक छोटे से कमरे में हम सबको डाल दिया जाए और बोला जाए चलो अब वहां पे आपस में टकराने का वॉल से टकराने का फ्रीक्वेंसी है तो पीवीआर हॉल में थिएटर में टकराने का ज्यादा होगा कॉलिजन फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगा या जब हम छोटे से कमरे में हो छोटे से ठीक है सो छोटे से कमरे में वॉल्यूम कम किया तो प्रेशर क्या हो जाता था व्हेन द वॉल्यूम डिक्रीजेस प्रेशर इंक्रीजेस आ गया समझ में फिर से
कि व्हाई डज द प्रेशर इंक्रीज. ओके एवरीवन इज क्लियर. हां जी बेटा पूछो. ओके सो दिस इज व्हाई डेल्टा एन कैन बी टेकन ऑफ गैसेस ओनली. हां जी बेटा. सर अगर कोई जगह जैसे कंसीडर कर ले वो कंप्लीटली फिल्ड है कि मूव होने के लिए भी जगह नहीं है तो हम कोलाइड कैसे करेंगे बेटा. वो सॉलिड है. वो सॉलिड है. सॉलिड का प्रेशर इज ओनली फोर्स अपॉन एरिया. गैसेस का प्रेशर है ईच पार्टिकल कोलाइडिंग विद द वॉल. एनी पार्टिकल कोलाइडिंग विद द वॉल इतने में हम सबके बीच में ही इतने में ही जस्ट इमेजिन ना हमारे सर के ऊपर एटमोस्फेयर कितना बड़ा है. एटमोस्फेरिक प्रेशर ईच वन इज कोलाइडिंग. Why do we, why when we go to a hill station, हमारे ears pop क्यों होते हैं? Sir, वो pressure increase होता है, air pressure. Atmosphere का pressure कम हो गया. Height पे जाएंगे तो pressure क्या हो जाएगा? कम. हमारे body का pressure बढ़ जाता है. Body का pressure बढ़ जाता है तो उसे neutralize करने के लिए the ear pops. उसके बाद से कुछ टाइम लगता है कि आवर बॉडी प्रेशर बिकम्स इक्वल्स टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ठीक है. सो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है? हमारे पूरे बॉडी में जो हिट कर रहा है, जो पार्टिकल्स बार बार हिट कर रहा है, दैट इज द प्रेशर दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. दैट इज द प्रेशर दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. अब लिक्विड का प्रेशर इज ओनली, ये लिक्विड इसके ऊपर सरफेस के ऊपर हिट कर रहा है तो उतना ही उसका प्रेशर होगा. तो लिक्विड डज नॉट इज नॉट लाइक गैसियस पार्टिकल्स जो कि रैंडम मोशन में है. ठीक है. तो गैस के पार्टिकल्स क्या है? रैंडम मोशन में. एनी पार्टिकल इज हिटिंग द व्हाट? द वॉल. इस वॉल को हिट किया, इसको कभी भी कोई भी पार्टिकल हिट कर रहा है तो वी फील दैट प्रेशर. दैट इज व्हाई व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ आवर गैस इंक्रीजेस automatically its pressure also increases. Okay everyone? Yes sir. Sir, आप एक बार आप अपनी वो दिखा दोगे word document? Word document? ये रहा word document. ठीक है? Sir, एक चीज नहीं समझ में आई इसमें. हाँ बोलो. Sir, इसमें हमने डेल्टा एच और डेल्टा यू कहां से आया? हेलो भाइयों, यहां से आया. ओके सर. ओके सर. ठीक है ना, यहां से आया सर. सर ओके सर डरा रहे बहुत ज्यादा. ठीक है ना. एक्चुअल Chatwood, यहाँ से generally teachers do not give us numericals. यहाँ से बहुत कम numericals आते हैं. Okay, अब बेटा ये देखो, ये numerical है, NCERT में example है. If water vapor is assumed to be a perfect gas, okay, यानी कि ideal gas की बात हो रही है, PV equals to NRT. Molar enthalpy change for vaporization of one mole of water. ठीक है, यानी कि डेल्टा एन क्या दिया है? वन मोल ऑफ वॉटर. तो मैं अभी बिना फॉर्मूला में लिखे हुए आई एम जस्ट पुटिंग द वैल्यूज. इट सेज वन मोल. ठीक है. उसके बाद से एट वन बार क्या होगा बेटा? बार का नाम है ना प्रेशर. प्रेशर. ठीक है. ओके. उसके बाद से ओके एट 100 डिग्री सी कितना केल्विन होगा? 373 केल्विन. 373 के. ओके इज 41 किलो जूल. ओके सो यानी कि हमारा डेल्टा एच दिया है. डेल्टा एच इज इक्वल्स टू कितना? 41 किलो जूल पर मोल. ओके ना. उसके बाद से बोला है कैलकुलेट द एनर्जी चेंज व्हेन वन मोल ऑफ वाटर वेपर इज वेपराइज्ड. वन मोल ऑफ वाटर इज वेपराइज्ड वाटर वेपर. अब बेटा
डेल्टा एच का फॉर्मूला क्या था? डेल्टा एच इज इक्वल्स टू डेल्टा यू प्लस पी डेल्टा पी डेल्टा वी या डेल्टा एन आर टी। कितने मोल्स को वेपराइज कर रहे हैं? वन मोल। कितना टेम्परेचर है? 373 केल्विन। डेल्टा एच का वैल्यू कितना है? 41 किलो जूल पर 41 किलो जूल। और आर का तो बेटा बोर्ड्स में तो मिल जाएगा, क्लास 12 में तो वैल्यूज मिल जाएंगे, 11th में यू आर डिपेंडेंट ऑन योर टीचर, सो इफ योर टीचर इज आस्किंग यू टू लर्न द वैल्यूज प्लीज लर्न इट। ठीक है, तो आर का ये वैल्यू आ गया क्या? अब डेल्टा एच पता है, सॉरी डेल्टा एच पता है, डेल्टा एन पता है, आर पता है, टी पता है, क्या हम डेल्टा यू निकाल सकते हैं? यस सर। 30 सेकंड आप सबके पास विदाउट द कैलकुलेटर। सर इसको जूल में करेंगे या फिर किलो जूल में रखेंगे? किलो जूल नहीं, जूल्स में कर देना। ये आर क्या है वैल्यू? गैस कांस्टेंट बेटा 8.3। हां बार में है ना, किलो जूल्स में ही रहने दो बेटा, किलो जूल्स में ही रहने दो, इट्स ओके। नहीं सब चीज स्टैंडर्ड में है ना, जूल्स में करना ही पड़ेगा। 41 × 10³ लेना। प्रेशर को भी तो चेंज करना पड़ेगा। किसको? नहीं बेटा चेंज करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि हमने जो आर का आंसर लिया है ना, वो आर का आंसर इज इन टर्म्स ऑफ दैट बार में ही है। ओके सर। किसी का आंसर आया? नहीं अभी तक किसी ने टाइप नहीं किया आंसर। So, काफी ज्यादा आ रहा है, बड़ा आंसर है। कितना आ रहा है? 37,000 समथिंग। सर 37,900 ज्यादा हो गया। कोई बात नहीं, इट्स ओके। 37,904.1। यस सर। सेम। शाबाश। 83 is a 24, 87 is a 56, 58, 83 is a 24, 29. So 95903. Now 41,000 is going to be कहाँ कम आ रहा है बेटा? मेरा तो इसमें 3095.9 ये अच्छा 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 मैंने गलत लिखा point. I am that is why you know I never got 100 out of 100. I always got stuck in 99. Very bad. तो ये पॉइंट आ जाएगा 0.95। वेस्ट मेक्स वेस्ट, दैट इज व्हाट यू नो दे ऑलवेज से। सो 549,990,0,7,3,10 एग्जैक्टली। सो डेल्टा यू का आंसर आ गया 37.9041 किलो जूल्स पर मोल। ठीक है, यही आंसर सबका? यस सर। आंसर हाँ जी सर, आंसर जूल्स में होगा ना? मैंने किलो जूल्स में कन्वर्ट किया। अच्छा ओके सर। ओके इसीलिए ओके। अब बुक में आते हैं, ये देखना बुक में भी वही है 37.904। ठीक है, अब ये थ्योरी वाला पार्ट है, थ्योरी वाला पार्ट मुझे यहाँ करवाना पड़ेगा। ओके नाउ लेट्स लुक एट एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी and intensive property. Aditya Gulati is a very very intense child. ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है, intensive का मतलब ये
Extensive is anything that depends upon the amount of matter. अगर कोई भी चीज amount of matter पे depend करता है, जैसे कि mass, it depends upon the amount of matter. Volume, it depends upon the amount of matter. Density, it depends upon the amount of matter. So all these properties are known as extensive properties. And the ones that do not depend upon the amount of matter, they do not depend upon the amount of matter. Then they are known as intensive properties. Then they are known as which properties? Intensive properties. For example, temperature. Room mein kisi bhi kone pe temperature measure karunga, the temperature will remain the same. So that is an intensive property. So extensive sir. Depends upon haan ji beta pressure haan pressure also atmospheric pressure kya hai it is an intensive property chahe aap kahin pe bhi khade ho apne kamre mein so it will have the same amount of pressure the so average can please repeat extensive property matlab it depends upon the amount of matter theek hai mere upar ek patta gir raha hai या मेरे ऊपर सुमो रेसलर गिर रहा है द अमाउंट ऑफ हर्ट दैट आई एम गोइंग टू फील डिपेंड्स अपॉन द अमाउंट ऑफ मैटर और नॉट ऑन द अमाउंट ऑफ मैटर डिपेंड्स ऑन द अमाउंट ऑफ मैटर जो कुछ जिन्हों गिरेगा मेरे ऊपर सुमो रेसलर गिरेगा मेरा क्या बन जाएगा चटनी बन जाएगा ना yes, ठीक है सो एनी प्रॉपर्टी दैट डिपेंड्स upon the amount of matter is known as an extensive property but any property that does not depend upon the amount of matter is our what intensive property boiling water chahe 1 kg lo ya 100 kg lo that boiling water ka temperature hamesha kitna rahega constant 100°C ठीक है so that my dear friends is an intensive property so everyone is clear now yes sir density density तो बेटा अच्छा density is इधर आएगा yes, density sir. is an intensive property अगर मैं इस iron के piece का पूरे का डेंसिटी निकालू या यहां से इसको कट करके इस वाले पार्ट का डेंसिटी निकालू इट विल बी इंडिपेंडेंट द डेंसिटी विल बी इंडिपेंडेंट अबाउट द अमाउंट ऑफ मैटर सो डेंसिटी इज एन इंटेंसिव प्रॉपर्टी तो मेरे भाइयों और बहनों क्या समझ में आया आज जो हमने किया yes, sir. Everyone is clear? तो आज की कार्रवाई यहीं पे रोकते हैं प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूँ हाँ बेटा सिद्धार्थ जस्ट गिव मी अ सेकंड एक ही रिक्वेस्ट है सबसे क्या रिक्वेस्ट है रिविजन करते जाओ डोंट फील अफ्रेड टू मेक द मिस्टेक्स अभी मिस्टेक्स करोगे तो एग्जाम्स में मिस्टेक्स नहीं करोगे ठीक है Okay? Yes, sir. Okay.